नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे कि लैपटॉप में रैम कैसे लगाते हैं। हमारे पास एक लैपटॉप है Asus X53U। इसमें पहले से 2 GB रैम है। हमें ये 4 GB रैम है, ये हमें लगाना है। ये रैम बिल्कुल नया है और इसे हम अभी खोलेंगे। ध्यान रखें कि लैपटॉप का पावर स्विच ऑफ हो, पावर से डिस्कनेक्टेड हो और बैटरी निकाल दें। रैम लगाने से पहले एक बात का ध्यान रखें कि ये बैटरी कम से कम 15 मिनट पहले निकली हुई हो, ताकि सारी स्टैटिक डिस्चार्ज ख़त्म हो जाए, आपका रैम डैमेज ना हो। हमें चाहिए एक छोटा सा स्क्रू ड्राइवर। ये लैपटॉप का पिछला हिस्सा है। ये पैनल हार्ड डिस्क लगाने के लिए, यहाँ आप ध्यान से देख सकते हैं, यहाँ पर हार्ड डिस्क का छोटा सा निशान है। यहाँ पर छोटा सा रैम का निशान है जिसमें DDR3 लिखा हुआ है। ये पैनल हमें खोलना है। आप देख सकते हैं यहाँ पहले से एक रैम है हाइनिक्स 2 GB रैम। अगर आप इस रैम को निकालना चाहते हैं, दोनों तरफ क्लिप लगे हुए हैं, उस क्लिप को खींच दें बाहर की तरफ। हाँ, ये रैम ऐसे बाहर निकल जाएगा और आप इसको खींच कर निकाल सकते हैं। लेकिन हमें रैम निकालना नहीं है, हमें नया रैम लगाना है। इस रैम में एक नॉच होता है और यहाँ पर भी एक छोटा सा नॉच है। आपको इसे 45 डिग्री के एंगल में घुसाना है। नॉच को साथ में रखें। ये हो गया। अब इस पैनल को वापस लगा दें। ये बिल्कुल आसान सा काम है और हड़बड़ी ना करें, धीरे धीरे करें। अब हम इसे स्विच ऑन करेंगे। ये रैम अब 6 GB हो चुका है। 6144 MB रैम अपग्रेड हो चुका है। रैम अपग्रेड करने की ये विधि आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स में लिखें और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।